बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो व्यूअर्स, होप यू आर डूइंग वेल। आज हम जा रहे हैं एक फार्म पे, जो कि ये चाइनीज़ का स्प्रिंग फेस्टिवल स्टार्ट होने वाला है। इन्होंने दरख्तों को भी देखे, छोटे छोटे क्लोथ से ना, जो चाइनीज़ ट्रेडिशनल है उनसे सजाया हुआ है। ये आपको साथ साथ चाइना का भी विजिट करवाएंगे। ये देखें, ये अभी डेकोरेशन कर रहे हैं उस अपने न्यू ईयर की। Hey boy. Okay. You on level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 넓이 올라와. 공기도 달라. So high. I don't see you. You talking digits. Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. Ba-ta-ta, ay. It's getting more. 너무 매력 없는 너. ये जो है这个多长时间的？多长时间的？不是年龄高，不，这个多长时间？4、5个多月了，7个月，11个月啊。ये जो है 11 महीने की है ये वाली, और वजन इसका होगा 1.5 किलो, और ये प्योर देसी ब्रीड है।这个一年能给多少个蛋？这是公鸡啊！公鸡。मैंने पूछा ये एक साल में कितने अंडे देती है? उन्होंने कहा ये मुर्गा है, अंडे नहीं देती है।公鸡不产蛋。那这母鸡给多少人？母鸡80斤。ये देखिए जी, ये चाइनीज मुर्गे हैं, ये आप देख सकते हैं। और वो ये कह रहे हैं इनका जो गोश्त है ना, वो बहुत ही लजीज होता है। तो आज हम ये मुर्गी भी लेंगे इधर की। ये देसी अंडे, और ये ख़ास बात ये है कि ये देसी अंडे देती हैं। जिस तरह देसी अंडे होते हैं ना, ये देसी अंडे देती हैं। ये देसी मुर्गी की तरह ही हैं। हेलो, हाय। आज हम आपको दिखाएंगे ये बतखें। ये दिखाएं आपको।哇，挺好。啊，这个就好看了吧？好看。你刚才看着那，过来给我拍个视频来。这个是多长时间的？这个是多长时间？这个啊，这个应该是10个多月。10个多月了。哎，10个多月。对。那就可能是3斤了。हेलो। कह रहे हैं अगर इनको जो है ना क्लोज इन्वायरमेंट में डाला जाए तो तकरीबन 250 अंडा भी देती है ना ये मुर्गी। और ये इन्होंने सिस्टम भी लगाया हुआ है टिकटॉक पे। देखें जी, मुर्गियां जो है ना टिकटॉक पे भी आ रही हैं यहाँ पे। ये आपको क्लोज लुक दिखाते हैं इनकी। ये देखें, ये दाना खा रही हैं। और ये जो है ना, इधर इन्होंने ऐसा मैट बिछाया हुआ है कि इनकी मैन्यूर जो है वो नीचे चली जाती है। बांस का बनाया हुआ है ये इन्होंने। Contándole solo que seas lo que ando buscando.
जी तो व्यूअर्स टाइम हुआ घर जाने को और इंशाल्लाह सी यू नेक्स्ट टाइम फी अमानिल्लाह। there.